हेलो फ्रेंड, वेलकम है आपका आपके अपने चैनल प्रतिमा रियल विलेज ब्लॉग में। तो कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ ठीक होंगे, हम भी ठीक ही हैं। तो फ्रेंड, मेरे पास ना बहुत दिन पहले रिक्वेस्ट वीडियो आई थी काऊ मिल्किंग की। तो अभी मैं तो आप लोग से बताए थे कि 1 वर्ष से वीडियो वगैरह नहीं बनाती थी। तो आज हमने जैसे कल से शुरुआत की, तो वही सोचा आज ना पहले मैं काऊ मिल्किंग की वीडियो बनाऊँ। तो यहाँ पर देखिए, मैं आ गई हूँ अपनी काऊ से। मेरे यहाँ ना गाँव की देहाती काऊ है, और अभी हमने बछड़े को ढील दिया है, तो वही पी रहा है और पी लेगा। उसके बाद में काऊ मिल्किंग वगैरह करूँगी और सो आपके साथ शेयर करूँगी। फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। रिक्वेस्ट पर मैं बना रही हूँ, ऐसी ही आपकी रिक्वेस्ट बनी रहेगी तो मेरा भी हौसला बना रहेगा। यहाँ पे देखिए, जैसे बछड़ा पी चुका है तो फिर मैं गाय को बांध दूंगी। रकरे को बोलते हैं ना, रकरे को बांध दूंगी। अब उसके बाद काऊ मिल्किंग करना शुरू करूंगी। यहाँ पे देखिए मैं काऊ मिल्किंग कैसे करती हूँ। मेरी काऊ ना बहुत ही शांत है और पैर वगैरह नहीं मारती है, एकदम से अच्छे से लग जाती है। देखिए, मैंने इसका पैर भी नहीं बांधा है। जैसे बहुत सारी गाय वगैरह रहती है ना, तो बहुत ही वो रहती हैं, मारती हैं पैर वगैरह, पर मेरी गाय ना बिल्कुल भी पैर नहीं मारती है। देखिए मैं कितने अच्छे से आराम से लगा लेती हूँ, बिल्कुल भी पैर ये नहीं उठाएगी। फ्रेंड, इवनिंग का टाइम है, यानी रात का टाइम है, रात का लगा रही हूँ तो वीडियो थोड़ा डल आई, उसके लिए सॉरी पहले से ही। देखिए, जैसे मेरी गाय बिल्कुल भी पैर नहीं चला रही है, आप देख सकते हैं। रात का टाइम है इसलिए वीडियो थोड़ा डाल आ रही है, उसके लिए सॉरी। किसी दिन ना मॉर्निंग में बना के मैं ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा फ्रेंड, आपको अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर तो ज़रूर करिए, जिससे मेरा भी हौसला बने रहे। यहाँ पे ना मैं अपने फैमिली से जैसे थोड़ी बात कर रही हूँ तो उसी में हंस रही हूँ और गाय को लगा भी रही हूँ, यानी बफेलो मिल्किंग कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए गाय कितना अच्छा प्यार दुलार कर रही है अपने बछड़े को। वीडियो को लास्ट तक देखा करिए। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, धन्यवाद।